हेलो दोस्तों, एम के इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। मैं काजल। आज मेरे पास आया है एक एम आर कंपनी का एक छोटा एम्पलीफायर। आप देख सकते हो। इसका प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आ रहा था। जो पावर इंडिकेटर है वो भी ठीक से ग्लो नहीं कर रहा था, धीमी जल रहा था। तो इसको बोल रहा था, साउंड आ रहा था लेकिन थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा था, बाद में नहीं आ रहा था। कभी कभी आ रहा था, कभी कभी नहीं आएगा, ऐसा कर रहा था। तो पहले किसी को दिखाया तो वो देख के ठीक कर दिया। फिर 2 दिन बाद फिर सेम प्रॉब्लम आया, तो बाद में मेरे पास लाया और मेरे को बोला जो देखो क्या हो गया। तो मैं इधर वोल्टेज चेक कर रहा हूँ। अभी देख सकते हो आप। अभी देख सकते हो 3 वोल्ट आ रहा था, इसमें 3 वोल्ट आ रहा था। आप देख सकते हो जो इधर 14-15 वोल्ट आना चाहिए था, लेकिन इसमें 3 वोल्ट आ रहा था। 3.8 वोल्ट आ रहा था। आप देख सकते हो इसमें तो कोई तो प्रॉब्लम है, वोल्टेज नहीं आ रहा था। लेकिन मैंने जब एसी मोड में ट्रांसमीटर का आउटपुट वोल्टेज चेक किया तो उसमें 12 वोल्ट प्रॉपर आ रहा था। तो उस टाइम तो मैंने ठीक से देख के उसको कंफर्म किया जो ट्रांसमीटर ओके है। अभी बाद में चेक करेंगे, देखेंगे क्या है इसमें। डायोड भी फटा नहीं है, ये ओके देख रहा है मेरे को। तो अभी देखो वोल्टेज चेक करता हूँ। अभी देखो, सॉरी वो एसी वोल्ट में रख दिया मैंने। अभी देख सकते हो इसमें वोल्टेज 15 वोल्ट आ गया और इसमें भी 15 वोल्ट आ गया। अभी देखो जो फ्यूज़ था वो फ्यूज़ में लूज कनेक्शन था। वो जो फ्यूज़, अभी देखो इधर ड्राइवर वोल्टेज भी ओके हो गया। अभी इधर 15 वोल्ट भी आ गया। ट्रांजिस्टर में देखो 15 वोल्ट आ गया। जो पहले 3 वोल्ट था वो जो फ्यूज़ है उसके अंदर ही लूज था। अभी कभी कभी लाइन मिलता है, ठीक से साउंड होता है। अगर साउंड ज़्यादा लोड पड़ता है तो फ्यूज़ प्रॉब्लम कर देता है। इसलिए मैंने क्या किया, फ्यूज़ को खोल के देखा। तो फ्यूज़ के जब मैंने खोला उसके बाद अंदर से फ्यूज़ का जो होल्डर है वो ये वाला फ्यूज़ का होल्डर ये थोड़ा गर्म हो गया। तो मेरे को पता लगा जो ये ही ख़राब है, इसमें लूज़ मार रहा था फ्यूज़ में। तो मैंने क्या किया, ये फ्यूज़ तो लगा था उसके ऊपर मैंने ठीक से लगा के फिर फ्यूज़ का ऊपर एक वायर सोल्डरिंग कर दिया फ्यूज़ के ऊपर, क्योंकि बाद में फिर लूज कांटेक्ट हो सकता है। इसलिए मैंने ऊपर से शॉर्ट कर दिया, वायर का फ्यूज़ बना के शॉर्ट कर दिया। अब देख सकते हो, क्योंकि बाद में लूज़ कांटेक्ट ना हो, वो दूसरा टेक्नीशियन के तरह मेरे भी पास ना रिटर्न आए। उसको समझ नहीं आया था तो लूज़ मार दिया। मैं भी ऐसे दे सकता हूँ, फिर 2 दिन बाद रिटर्न आएगा और मेरे को बोलेगा क्या ठीक कर दिया। इसलिए मैं उसको अच्छे से शोल्डर करके दे दिया, क्योंकि ऐसे लूज़ कॉन्टैक्ट को ठीक से काम करना चाहिए, नहीं तो बाद में फिर से रिटर्न आएगा 2 दिन 1 दिन बाद। अभी फ्यूज़ को मैंने शॉर्ट कर दिया, आप देख सकते हो वायर के माध्यम से। और दोस्तों, इसी तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं इसी तरह नया नया वीडियो लाता हूँ। और कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को।
आप देख सकते हो इसमें लाइन आ गया, पहले इसमें लाइन नहीं था, अभी लाइन आ गया। और एलईडी भी अच्छे से ग्लो कर रहा है पावर का। अब वोल्टेज भी आपको चेक करा के दिखाता हूँ। आप देख सकते हो इसमें 15 वोल्ट, इसमें भी 15 वोल्ट आ रहा था। अभी ड्राइव वोल्टेज भी देखो ओके है, 0.42। अभी साउंड चला के दिखाता हूँ आपको। देख सकते हो मैंने माइक लगा दिया, देख सकते हो जो लेवल लाइट का